अगर आपको फ्री साउंड इफेक्ट्स लेना है जैसे कि ये या ये भी, तो मैं आपको ऐसे दो अमेजिंग वेबसाइट्स के बारे में बताता हूं जहां से आप कोई भी साउंड इफेक्ट्स फ्री में ले सकते हो। नंबर 1, आपको बेसिकली इस वेबसाइट के ऊपर चले आना है और इस वेबसाइट में आपको जाके खाली साउंड इफेक्ट्स के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स देखने को मिल जाएंगे एंड आप इवन यहाँ पर साउंड इफेक्ट सर्च भी कर सकते हो एंड डाउनलोड भी कर सकते हो। नंबर 2, आपको बेसिकली इस वेबसाइट के ऊपर चले जाना है एंड इस वेबसाइट में भी आपको बहुत सारे अमेजिंग फ्री रॉयल साउंड इफेक्ट्स देखने को मिल जाएंगे और नहीं तो आप अपने हिसाब से साउंड इफेक्ट सर्च भी कर सकते हो और डाउनलोड भी कर सकते हो एंड ये दोनों के दोनों ऐप लिटरली फॉर फ्री है। एंड फॉर मोर क्रेजी वीडियोस डू सब्सक्राइब टू टेक मी मोर।